पतली गली के मेहमान, ज्यादा तेज मत चल, रास्ता छोड़ मेरा। बेटा तू सड़क का राजा होगा, लेकिन मैं तो लोहे की पटरियों का भगवान हूँ। देख मेरा स्पीड, मैंने तीसरा गियर डाल दिया है, अब तू गया। गियर मेरे पास तो 10,000 हॉर्स पावर का इंजन है। रुक जा। ये रेड लाइट ने धोखा दे दिया, वरना आज तेरी पटरियां हिला देता। अगली बार मिलना छोटे, जब तेरे पास मेरे जितने डब्बे होंगे। बाय बाय।